अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आज मैं आपको एक ऐसा वीडियो लेके आ रहा है, इंफॉर्मेटिव वीडियो, जो कि रेफ्रिजरेटर की इंटरनल वायरिंग के बारे में है। तो रेफ्रिजरेटर में के इंटरनल वायरिंग में कौन कौन सा कंपोनेंट लगा हुआ है। सबसे पहला 3 पिन प्लग के ज़रिए हम क्या करते हैं, रेफ्रिजरेटर को सप्लाई देते हैं, सिंगल फेस पावर सप्लाई देते हैं। इसके साथ डोर स्विच लगा हुआ है। डोर स्विच क्या करते हैं, लाइट ऑन ऑफ करने के लिए रेफ्रिजरेटर की इंटरनल जो लाइट है। इसके बाद थर्मोस्टेट लगा हुआ है, जो कि टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए, टेम्परेचर की कंट्रोलिंग के लिए थर्मोस्टेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ फेस रिले लगा हुआ है, जो कि स्विचिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। कंप्रेसर को ऑन ऑफ करने के लिए रिले का इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ कंप्रेसर जो कि कूलिंग प्रोवाइड करते हैं। मेन कंपोनेंट्स है रेफ्रिजरेटर का, जो कि रेफ्रिजरेटर की कूलिंग कंप्रेसर के ज़रिए की जाती है। इसके अलावा OLP ओवरलोड प्रोटेक्शन रिले लगा होता है, जो कि ओवरलोड की रेफ्रिजरेटर की जो ओवरलोड है, ओवरलोड की वजह से जो प्रॉब्लम आते हैं उसकी प्रोटेक्शन देते हैं। इसके अलावा बल्ब लगा हुआ है। तो रेफ्रिजरेटर की ये वायरिंग डायग्राम आपको यहाँ पर शो कर रहा है। तो इसमें सबसे पहले 3 पिन प्लग के ज़रिए हम इसको रेफ्रिजरेटर को सप्लाई देते हैं, सिंगल फेस पावर सप्लाई देते हैं। तो फेस डोर स्विच के साथ भी कनेक्ट होते हैं, थर्मोस्टेट के साथ भी कनेक्ट होते हैं। डोर स्विच जैसे ही दरवाज़ा आप ओपन करेंगे, डोर स्विच ऑन हो जाएंगे। डोर स्विच की जो कंटैक्ट है वो ऑन हो जाएंगे, जिसकी वजह से बल्ब जलना शुरू हो जाएंगे। जब दरवाज़ा आप क्लोज करेंगे तो डोर स्विच ऑफ हो जाएंगे, जिसकी वजह से बल्ब ऑफ हो जाएंगे। इसके अलावा थर्मोस्टेट क्या करते हैं, टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो तो थर्मोस्टेट ऑन हो जाते हैं, जिसकी वजह से थर्मल रिले के ज़रिए हम कंप्रेसर को ऑन करते हैं। जब कंप्रेसर ऑन हो जाएंगे तो फिर उस टाइम पे क्या करता है, कंप्रेसर रेफ्रिजरेटर में कूलिंग प्रोवाइड करेंगे। तो ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल वायर OPL ओवरलोड प्रोटेक्शन रिले के साथ कनेक्ट होते हैं। ओवरलोड प्रोटेक्शन रिले से न्यूट्रल वायर होता हुआ यहाँ पर कंप्रेसर के कॉमन में चला जाता है। कंप्रेसर के 3 पॉइंट्स है, एक कॉमन है, दूसरा स्टार्ट है, तीसरा रन है। स्टार्ट और रन थर्मल रिले के साथ कनेक्ट होते हैं, और थर्मल रिले थर्मोस्टेट के साथ कनेक्ट होते हैं। थर्मोस्टेट क्या करते हैं, टेम्परेचर को सेंस करते हैं। अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो तो उस टाइम पे थर्मोस्टेट ऑन हो जाते हैं, जिसकी वजह से थर्मल रिले ऑन होके थर्मल रिले क्या करते हैं, कंप्रेसर को सप्लाई प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से कंप्रेसर ऑन हो जाता है। तो इस तरह ये कूलिंग रेफ्रिजरेटर में होते हैं।